और भाई और जेना एलसीडी जेना ऑन कर लिया। और जी मैं भी आ गया इधर जेना छत के उपर, और चल के जेना सारे तो पहले परनाला जेना ये देख लेने हैं, क्योंकि इतने जेना गट्टा मिट्टी जेना काफी सारा जमा हो गया जेना, फिर इधर ही आ जाता ना वो काफी सारा जेना आ गया गट्टा। क्योंकि हम बदल जेना आ गया बहुत ही ज्यादा, काफी ज्यादा जेना बदल आ गया। हाँ जी, तो मैं भी जेना इतने पहुंच गया सी, आंदे ला जो चला गया जुमा पड़े, और हुण जे ना घर वापसी जाने दी जे ना करने आ तैयारी, क्योंकि हां जी तसी भी इत्थे जे नर्सरी च रुके आ, लेकिन जे ना ताला वज्या पिया और ए ले जे छोटे फुल पए ने, आ मर्चा ले जे ना बूटे जे ना अगे जे ना पए ने ए ले, और ओ वेख छोटा जे जेड़ा है ही अपना बूटा, तो उस दे नाल फलूटर लगे होने, अपने एडे वड्डे बूटे ते फलूटर कोई लगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर सारे बहन भाई, जुमा मुबारक। और असि भी जेड़ना चले आज बेगम दे जेड़ना मैकियां ते, हां जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम सारे बना भाईयां, जुमा मुबारक। तसि चले आज अम्मी अब्बू घर वाले, तो काफी दिन हो गए हम गए कोई नहीं। हां ते आज काम तो सानू जेड़ने छुट्टी आई, तंदूरां दा काम तो होना कोई नहीं, क्योंकि शाम दा जेड़ना मौसम जेड़ना खराब हो, बदल वगैरह काफी सारे ने, बारिश रस्ते च अपन फिर ना आ जावे। चलो ठीक है चलने, और सारे बहन भी दुआ करे, और सर्दी तो जेड़ना कोई नहीं है, फिर भी जेड़ना एपर जेड़ना सी पाले मैं के ठंडी हवा ना लगे, क्योंकि मौसम जेड़ बिल्कुल चेंज हो गया, हुन जेड़ना ठंड वगैरह जेड़ी नहीं महसूस जेड़ना कोई नहीं होंदी है, तो इंशाल्लाह सोने लम याद करके निकलने हैं। नमान फिर नानकिया ते जा रहे ना, ਨਵਾਨ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਾ ਫਾਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀ ਵਾਲਾ ਪਰ ਪਾਇਆ ਸਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਣਾ, ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਤੇ ਜਾ ਫਾਤਮਾ, ਹਾਂ ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀ ਐਲਾ ਚਲੀਏ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣ ਨਿਕਲਨੇ ਆ, ਟਾਈਮ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ ਜਾਣਾ 10:30 ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਤੂੰ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ, ਔਰ ਅੱਜ ਵਾਪਸੀ ਤੱਕ ਨਰਸਰੀ ਖੁੱਲੀ ਹੋਈ ਨਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ 300-400 ਦੇ ਬੂਟੇ ਜਾਣਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ, ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਰਚਾਂ ਦੇ ਬੂਟੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਣੇ, ਟਮਾਟਰਾਂ ਦੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣ ਗੱਡੇ ਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਤੋਰੀਆਂ ਦੇ ਬੀਜ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਣੇ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣਾ ਨਿਕਲਨੇ ਆ, ਤਕਰੀਬਨ ਜਾਣਾ ਸੀ ਪਹੁੰਚੇ ਖੜੇ ਆ, ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਬੇਟਾ ਆ ਜਾਣਾ, ਹੋਰ ਘੱਟਾ ਕਿ ਜਾਣਾ ਤੇ ਰੁਕਾਂਗੇ ਫਿਰ ਤੇ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਰਸਤੇ ਚ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਰਸਤੇ ਚ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਤੇ 1 ਘੰਟਾ ਜਾਣਾ ਬੈਠਾਂ ਕੇ ਫਿਰ ਜਾਣਾ ਘਰ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਜੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਰੋਡ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਿੰਡ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਵਾਲੀ ਜਾਣਾ ਆ ਗਏ ਆ, ਔਰ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਮਲਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਭ ਸਭ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਨੇ ਰੱਖੀ ਆ, ਔਰ ਅੱਗੇ ਸਫ਼ਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਿਰਫ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ, ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੈ ਇੱਥੇ ਬੜੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਾ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ 1 ਘੰਟਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਰੁਕਾਂਗੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਸਾਫ਼ ਹੈ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਮ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਜਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਆ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਰੁਕਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਔਰ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਹਰਮਨ ਜਿਹੜਾ ਰਾਈ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਲ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਫਸਲ ਜਿਹੜਾ ਆਲੂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਦਾਈ ਚਾਵਲਾਂ ਦੀ ਫਸਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਔਰ ਆਲੂ ਦੀ ਫਸਲ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਥੈਲੇ ਫੁੱਲ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਥੈਲੇ ਕੇ ਤਾਂ ਫੁੱਲ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਤੇ ਚੱਕੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਤੇ ਚੱਕੇ ਦੀ ਆਦੀ ਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੰਡੇ ਨੂੰ ਪਟੀਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਦਾਰਾ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਔਰ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਖੱਬੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੜ ਜਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਨੁਮਾਨ ਤੇ ਨਾਨਕਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂ ਨੁਮਾਨ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੀ, ਆਉਂਦੇ ਲਾ ਜਿਹਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੁਮਾ ਪੜੇ, ਔਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਵਾਪਸੀ ਜਾਣ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨੇ ਆ ਤਿਆਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੇਟ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਖੋਤੀ ਹੈ, 3 ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਿਕਲਨੇ ਆ ਇੱਥੋਂ, ਬਾਕੀ
रोटी जी मैं खा लवा बेगम ने तो रोटी जी खा ली होनी, मैं भी जो रोटी खा लवा तो इंशाल्लाह सोने अल्लाह नूं याद करके इत्थों निकलने आ, क्योंकि मौसम जो हूँ तो फिलहाल जो साफ आ, कोई पता नहीं जो बाद जो बारिश ना आ जाए, इस करके टाइम ना निकल जाने। बदल जो आ गया बहुत ही ज्यादा जो बदल आ गया, और दुआ कर बारिश ना हो जाना, बारिश पहला पहला करे हाँ जी। तो असं भी इतने जो नर्सरी च रुके हैं, लेकिन जो ताला वजा पिया और एले जो छोटे फुल पे ने मर्चा ले जो बूटे जो अगे जो पे ने एले और वेख छोटा जा जड़ा है अपना बूटा तो उसके फलूटर लगे हुए ने, अपने एडे वे बूटे तो फलूटर कोई नहीं लगे। हाँ और बाई को जो पुछना लाजमी स्प्रे के कर दे वजह तो जो फल कामयाब हो, तो असं भी जो निकलने बदल हो जाना बहुत ज्यादा, इंशाला घरे पहुंच के फिर तुहाडे नाल गल होगी। हाँ जी, तो घरे जो असं पहुंचे और सारे रस्ते जो बारिश कोई नहीं आई, जिस टाइम पिंड पहुंच रहे हैं उस टाइम जो बारिश शुरू हो गई है। नुमान चाबी अम्मी आदि को लैके दरवाजा खोल, मोटरसाइकिल अंदर रखिए छेती कर, और मोटरसाइकिल जो अंदर रख ली, बाकी तंदूर तो जो कच के गया, बहरले तंदूर से छापर जो अंदरले तंदूर से जो छापर वगैरह जो रखे हुआ, टेंशन जो कोई नहीं है। बस ये भी शुक्र है पर टाइम ना तो 5 मिनट पहला निकल पे हैं, जेकर 5 मिनट लेट असि उतो निकलते तो असं बारह चीज बेच के आना सी। हाँ जी, तो मुँह अद धो लिया और बारह जी साढ़े तो बाद आई सी पानी वगैरह जो तो ला लें, और कल बूटा जल्दी साइड से लाया मुरझा गया थोड़ा बहुत, लेकिन उम्मीद का सैट हो जाए सी हाल बूटा जो मुरझा गया, बाकी तो ठीक खड़ोते उम्मे गमलों चू कढ़ के लाते सी, लेकिन इन जो उतो ठ के लै आता सी यह हाला जो मुरझा गया, शायद सैट हो जाए। और टमाटर चेक कर लें, टमाटर भी कल लाए हैं, लेकिन टमाटर के बूटे जो ठीक खड़े ने, इधर भी ठीक खड़े वो भी टमाटर ग्रो करेंगे, और इतने एक जो टमाटर का बूटे खड़ोता व्डा वह भी इतों पट लेना है, खड़ा हो ये इतों जो बूटा पट के उधरली साइड ला लेना, लसन भी जो ठीक खड़ा और इन्होंने खड्डे वगैरह जो भी अच्छे तरीके बना लेना, और उत्थे नर्सरी के बिल्कुल जो छोटा जहा समझ लो कहना फुलां दे बूटां जेड्डा जो बूटा सी फलूटरां दरों दे नाल जो एडे एडे जो फलूटर लगे हुए छोटे छोटे जेड़ना, तो माशाल्लाह एड्डा वड्डा बूटा है तो जेड़ना फलूटर नहीं लगते, वैसे उन्दे कोई जो बैठा कोई नहीं, मेन चीज़ तो आई एक तो दो तीन जो फुल छोटे जो लेने से मर्चा के बूटे दो लेने से, तो दूसरा जो उन्दे कोई पूछना सी कि अमरूद का फल भी नहीं लगता, अनार का भी, मौसमी तो फलूटर मतलब कि क्यों लगी, कोई ऐसी स्प्रे वगैरह तो ना दसे चाह ना स्प्रे लिया के जो इतने करिए चाहे, इसे तो तकरीबन जो 700-800 दाना जो फलूटर तो लगता, बल्कि ज्यादा लगते होने, क्योंकि जो गुच्छा के हिसाब ने निके निके निरे लगते, मैं तो कहना शायद 1000 तो भी ज्यादा लगते हो, जिमें कि तुम पिछली गर्मी में ला के देखा सी ना बहुत ज्यादा जो उत्तर फलूटर लगते हैं, लेकिन वो बाई को लाजमन जो स्प्रे पूछांगे और बूटे करके तो इंशाल्लाह इस फिक्की जो फल कामयाब जेड़ना करना। और बेगम जी हूँ रोटी सालन की जी तैयारी कर रही है, हाँ क्योंकि असि जेड़ चले गए दुध दी आन तू पहला, फिर बाई ने जेड़ दुध ला के रख लिया, नजा फातिमा मैं तो बिस्कट की सुलह ही नहीं मारी, हां मैनू तो बिस्कट दिता ही नहीं, पापा ना लीमा सादी खाते कर दिन मैं रोकना भी हां दे देख तू खा
बिस्कुट ले लें एक, चल आप और पैकेट ले लेंगे खा तो नुमान की खा रहे बिस्कुट टेपर क्यों लाए पाल आई ठंड है असि इथ जान लगे ना तो बिलकुल सर्दी कोई नहीं आई लेकिन जेना वापसी ते आन लगे जेना कड़िया पईआं ना उस टाइम थोड़ी बहुत जेना ठंड महसूस हुई है और मौसम भी कह रहे हैं कि तीन चार दिन जेना ठीक कोई नहीं होना और एले जेना मिट्टी का मैं डर आ कि मिट्टी जेना सुक ना जाए पई भी क्यों कल जेना गो के रखी है ना तो पई पई जेना हार्ड हो जाती है फिर जेना दोबारा नरम ही नहीं कर सकते क्योंकि बिल्कुल जेना हार्ड हो जाती है इस करके। लेकिन अगर मौसम जेना सवेरे थोड़ा बहुत जेना साफ होया ना तंदूर जेना लिंब देवे भावें छापर के थले भी रहे ना छापर हटा के इन्होंने मुंगर जेना मारी रखा नहीं तो फिर जेना काफ़ी सारा जेना नुकसान होगा इन फिर सुकाना पवेगा महीने दो महीनों सुकेगी फिर इन कुट के दोबारा बनाना पैना तो सुबह ना ही बीजे तो बिल्कुल आड हो जाएगी और फिर इनके तंदूर जेना ही लिबीने रहेगी उमें गिली लेकिन जेना तंदूर नहीं लिबीने तंदूर जेना गोल हो तकरीबन जेना घंटे के बाद जो घंटे बाद जेना तंदूर लिबी जाते हैं या सज्जी गोल हो फिर भी लिबी जाते हैं लेकिन अगर दो तीन दिन बीजी रहे ना फिर इनके तंदूर नहीं लिबीते सवेरे असी कोशिश करनी है कि इनके तंदूर जेना सारे असी लिंब लवीए नहीं तो फिर जेना मिट्टी गाया जानी है। और मैं गार्डन देख के काफ़ी सारा जेना खुश हो रहा कि कणिया पईआं ना थोड़ियां बहुतियां तो सारा जेना चमक गया और यह बूटा मैं डराई खड़ोता क्योंकि सारे बूटिया ना ज़्यादा खूबसूरत आ सुक ना जाए लेकिन इधरली साइड तो उनके पत्तर ठीक ने इतों वाले जेना थोड़े बहुत जेना मुरझाए ने चलो। और निबू की जेना की कंडीशन है भी देखियो तला तो जेना फुट रहा आन करीब जेना सारा प्लाट रल जाएगा और निबू जेना काफ़ी सारे जेना लगे खोते निबूआ की तो टेंशन कोई नहीं है। और बेगम जी रोटी साल समझ लो कि कल शाम का जेना अभी वेले ही हैं तंदूरों का काम जेना बंद किया हो मौसम सही होगा तो तंदूरों का काम जेना शुरू होगा हूँ मौसम देखो सुबह सही हों परसों हों परले दिन हों और मोटर जेना अं गए तो छापर जेने तो लै गया फिर दोबारा जेना बेगम ने वालता और इधर तारा फिर नज़र आ रही और छत्तों जेन उपरों जाके जेना चेक करना सी जो परनाले अगे जेना कोई गट्टा मिट्टी जेना जमा ना होया पे हो और काफ़ी सारे बहन भाई के कमेंट आ रहे थे कि जाद भाई तुम हाली एल सी डी ना लवो पुरानी आ लेकिन जेना अज भाई और कहने रिमोट जेना सू लिया दो अं चेक कर लिए अगर बारे आ गई तो ठीक है नहीं तो फिलहाल जेना वापस ही करने मतलब कि एक तो पैसे जेने काफ़ी सारे क्योंकि सहज थोड़ी वीडी ने इस वजह तो जेना पैसे ज़्यादा मांग रहे हैं तो यह एल सी डी जेना भाई और जेना वापस करके आने तो एल सी डी इंशाला जेना फिर असं महीना दो महीने ठहर के जेना 15-20 हज़ार वाली 20 हज़ार से चंकी एल सी डी जेना मिल जाएगी क्योंकि थोड़े छोटे साइज वाली जेना लै लवेंगे ना वो वाली जेना नवी चीज़ जो लैवेंगे तकरीबन कोई साल दो साल वो चलेगी तो अच्छी ना इनकी हूँ कोई गरंटी नहीं मतलब कि जिम्मे कमेंट वगैरह मैंने आया ना सी कि तुम जेन लै रहे हो जो बंदा बेच रहा उन्होंने कोई डिफॉल्ट है ना मतलब कोई मसला वगैरह है तो उनकी वजह तो ही जेना बेच रहा तो वाकई एवं ही है अगर कोई चीज़ आप बेचने ही है ना मतलब कि उन्होंने कोई किसी किस्म का नुकस हों फिर ही जेना सेल करने आप तो मैं चाहता सी कि एक बार ऑन हो जाती ना चला के चेक कर ली है जगह बारे ने ठीक ही थोड़ी बहुत जेन सस्ती क्योंकि 35 तो उन्होंने मंगया है ना तो लेकिन जेन उन्होंने जिस टाइम चला के अगर पसंद आती है तो फिर उन्होंने जेना बंदा के पैसे भी घट करवा के तो उन्होंने को लै लेंदा लेकिन वह रिमोट ना लिया के दे रहे तो ना उन्होंने पहले आला लभ रहा हूँ जाने उन्होंने में भी रोटी साल पक जाना खा के फिर जाना बाई और जिन जाने हाले तो कोई दुकान पर जिन बैठे शाम टाइम उन्होंने पता कर लवेंगे तो अगर चला के देंगे तो ठीक है भी चेक कर लेंगे एक दो दिन अगर बारे चाहिए तो ठीक नहीं तो फिर जेना वापस ही जेना भाई और करके आ जाने और बेगम कोई जेना पूछ लें मैं कहना आज मखन जो उन्होंने नहीं चला के देंगे एल सी डी तो फिर उन्होंने वापस कर दें ठीक है ना। काफ़ी सारे बहन भी कमेंट कर रहे हैं कि पुरानी चीज़ ना लो नुकस वाली है तो भी बेच रहे नहीं तो कौन बेचता तो ऑन हो जाती ना तो पता चल जाएगा फिर सारे बहन भाइयों ने शेयर करा चलती हुई एल सी डी अगर बारे चाह गई तो ठीक है हाँ नहीं तो फिर आप छोटे साइज वाले लै लवेंगे ना तो वो ठीक है ओ 15-20 हज़ार दी अपन इसमें छोटी जी टीवी साइज दी जेनी ले लवांगे हाँ तो चलती चीज दी केड़ी गारंटी होंदी आ लेकिन हुण ऑन हो जांदी ओ तो कह रहे हैं कि सानू जेने पैसे दी जरूरत है दुकान समान वगैरह पाना इने इस करके लेकिन जेन उन्होंने को कहने भी ऑन तो सानू करके चेक तो कराओ ना सही है हुण कल दी लैन दी ओवें ही जेने बंद पई हुई है एवें तो टुटेगी तो जिम्मे लगेगी उन्होंने आखना पैसा बच्चे ने जेने तोड़ देनी खुश हो वाकई तोड़ देनी एवं ही ना चलो ठीक है सालन जेना बना लाना
क्योंकि कल दी लिया के असीं जिहड़ा इत्थे जिहड़ा रखी हुई ना चली आ और दरवाजा जिहड़ा बंद कर दी दरवाजा ही जिहड़ा खुला होया सी बच्चे ही ना जिहड़ा इत्थे आ जाण दरवाजा जिहड़ा बंद कर दिंदे आ और बहर चल के जिहड़ा पता कर लवी तंदूरां दा वी जिहड़ा किधरों छापर वगैरा जिहड़ा ना उड गया होवे और खिलौने जिहड़े लैण दे सी ना कल वाले जिवें इकदम सुबह विला के जी जिहड़े दिखाए सी काफी सारे खिलौने वगैरा मतलब जिहड़ा 5-7 चीजां जिहड़ियां सेल हो गईयां ने और बहर जिहड़ा छापर नूं जिहड़ा चैक कर लवी और हाले तक जिहड़ा फिलहाल जिहड़ा बिलकुल ही जिहड़ा ठीक पिया और खिलौने जिहड़े लैण दे आणा उहनां च जिहड़ा दोवें जिहड़ियां लैण दी सी इत्थे जो पिस्तौल जी उह वी जिहड़ा सेल हो गए बाकी जिहड़े एक दो गड्डियां जिहड़ियां उह वी सेल हो गईयां ने ਉਹਨਾਂ ਮੌਸਮ ਸਾਫ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਇਕੱਠਾ ਫੇਰਾ ਤੰਦੂਰਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਕ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਖਿਲੌਣੇ ਜਿਹੜੇ ਫਿਲਹਾਲ ਹੋਰ ਲਿਆ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਖ ਲਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੁਛ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਖਿਲੌਣੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵੀ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਰਸ਼ ਪਿਆ ਰਿਹਾ ਨਾ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਕਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਵੇ ਔਰ ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਣ ਪੌੜੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉੱਧਰ ਪਈ ਆ ਗਾਰਡਨ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪੌੜੀ ਪਰੋਂ ਹੀ ਲਾ ਕੇ ਉੱਪਰੋਂ ਦੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪਰਨਾਲੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਛਣ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਣੀ ਅਗਰ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਜਮ ਰਿਹਾ ਨਾ ਤੇ ਛੱਤਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਸਾਰੀ ਸੇਮ ਹੋਵੇਗੀ ਔਰ ਕਲਰ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪੌੜੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਪਈ ਹੋਈ ਆ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਗਾਰਡਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਬਾਰਾ ਸ਼ਾਹੀ ਨੁਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬੂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਜਾਓ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਵਿੱਜ ਕੇ ਜਾਣਾ ਲੇਕਿਨ ਦੇਖ ਲੈ ਵਿੱਜਿਆ ਪਕੋ ਨਹੀਂ ਥੋੜੀਆਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਕਣੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਐਵੇਂ ਹੀ ਨਾ ਔਰ ਨੁਮਾਨ ਦਾ ਦੰਦ ਫੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਦੀ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜਾ ਛੱਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਔਰ ਚੱਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਰਨਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਗੱਟਾ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਗੱਟਾ ਕਿਉਂਕਿ ਛੱਤਾਂ ਜਿਸਦੇ ਪਲਸਤਰ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਤਾ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਉਹ ਉੱਡ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਇੱਧਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਸਿੱਟਿਆ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਦੂੜ ਉੱਡੇਗੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਿਹਾ ਝਾੜੂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਦੋ ਹਫ਼ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਇੱਥੇ ਨੁੱਕਰ 'ਚੋਂ ਕਚਰਾ ਜਿਹਾ ਚਾਹ ਲਿਆ ਸਾਰਾ ਬਾਕੀ ਛੱਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬਸ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੀ ਪਰਨਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਉਹ ਕਚਰਾ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਦੁਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਔਰ ਬਾਂਸ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਪਿਆ ਵਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਇਹਦੀ ਉੱਚੀ ਪਈ ਰਹੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਨੀਵੀਂ ਪਈ ਰਹੀ ਆ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਗਿੱਲਾ ਬਾਂਸ ਆ ਅਤੇ ਵਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲ ਹੁਣੇ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਹੁਣੇ ਨੇ ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਔਰ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੌਸਮ ਤਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਹੀ ਹੈ ਬੱਦਲ ਹੈ ਇਸ ਸਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲੇ ਤਾਈਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਵੇਗੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਵੇਗੀ ਹੁਣੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਸ਼ਾਇਦ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਕਦੀ ਆ ਔਰ ਬੂਟਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਫੁੱਟਦਾ ਪਿਆ ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਗੱਤਾ ਲਿਆ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਗੈਪ ਜਿਹੜਾ ਲਾਉਣਾ ਲਾਜ਼ਮਨ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਵੇਗੀ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਸਾਰਾ ਦੁਕਾਨ 'ਚ ਆਵੇ ਉਹ ਦੁਕਾਨ ਜਿਹੜਾ ਥੱਲੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਆ ਉਸ ਸੰਨ ਤੋਂ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗੈਪ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਉਹ ਮਿਸਤਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਲਾਰੇ 'ਤੇ ਲਾਰਾ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਮਿਸਤਰੀ ਬਾਈ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਉਹਦੀ ਲੋਹੇ ਦੀ ਚਾਦਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਟੋਟਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਵਾਲਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆ ਰਿਹਾ ਦੰਮੀ ਆ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਇਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਧਰੇ ਕੰਮ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਗੱਤਾ ਵਗੈਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਰਾ ਸ਼ਾਇਦ ਨੂੰ ਹਿਸਾਬ ਲਾਵਾਂਗੀ ਵੀ ਵਕਤੀ ਤੌਰ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਛੱਪਰ ਬਣ ਗਿਆ ਨਾ ਅਗਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਫਿਰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਛੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਨਾਲ ਬਣ ਜਾਣਾ ਉਤਲੇ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗਰਮੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਨਾ ਧੁੱਪ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣੀ ਆ ਫਿਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕੰਮ ਵਗੈਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਸਮਾਨ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੀ ਅਗਰ ਫਰੰਟ ਜਿਹੜਾ ਛੱਪਰ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਂ ਚ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਜਾਵਣਗੇ ਔਰ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਹੁਣ ਬੱਦਲ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਬਾਰਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾਣੀ ਔਰ ਕਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੈ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੋਣੀਆਂ ਮੈਂ ਜਿਹਨ ਦੀ ਕਰਨ ਆ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਕਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਔਰ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਬੈਂਡ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੇਲਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਲਈ ਮਸਾ ਦੀਆ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤਿੰਨੇ ਬਹਿਣ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਖੇਲਦੇ ਨਾ ਨੁਮਾਨ ਨਿਜਾ ਫਾਤਮਾ ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਬੇਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ 'ਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਨੁਮਾਨ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ 'ਤੇ
बहुत ही ज्यादा जो मैं खुश होना। क्यों हलीमा सादी है? क्योंकि हलीमा सादी जो जो मतलब कि 8-9 महीने की सी ना, काफ़ी सारी जी बीमार रही सी पहले जो फिर अस्पताल रखी रखे, बाद समझ लो कि साल पूरा जी तबीयत ठीक नहीं, एक दिन ठीक होनी दूसरे दिन फिर दवाई लैनी फिर दवाइयाँ लैनी, इस तरह समझ लो कि पूरा साल जो डॉक्टर से जो मैं बजा रहा। तो उस टाइम काफ़ी सारा जो परेशान में हों, लेकिन अल्लाह पाक का लख लख शुक्र आ, समझ लो कि 7-8 महीने हो गए ना, तो हलीमा साहब की तबीयत जी बिल्कुल ठीक है ना। 7-8 महीनों के एक दो दफ़ा जो बुखार इन्हू हो तो उनकी दवाई लैन दी, पूरी सर्दियाँ जाना कुछ भी नहीं होया इन्हू, जाना सर्दियों जान से पिछले महीने जो थोड़ा बहुत जो बुखार हो गया, अल्लाह का लख लख शुक्र, अल्लाह पाक इन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लंबी जिंदगी दे, उन्होंने मान एक अच्छा इंसान जो बनावे इंशाल्लाह। तो अल्लाह पाक हर एक दे जेना बच्चों से रहमत करे, और हर एक दे बच्चे जेना हसन खेडन, और अल्लाह पाक उन्होंने कामयाबियां देवे, लंबियां जिंदगियां देवे बहुत ज़्यादा, क्योंकि बच्चों तो बगैर जेना घर च रौना कोई नहीं होंगी। तो जिन्ना को औलाद नहीं भी, अल्लाह पाक उन्होंने जेना औलाद देवे, तो अपनी जेना खुशियां नाल अपने घर दे विच रहवे, आमीन इंशाल्लाह। दुआ करे जे अल्लाह पाक जेना खैर करेगा। तो बाकी मौसम तो मैं अट के जेना देख रहा, तो मैंने जेना डर जहा भी लग रहा, इंज लग रहा क्योंकि इतों मैं बनाना सी एक बन्ना, मतलब कि इंज करके जेना स्पोर्ट लानी सी भी पानी जेना तंदूरां ना जाए, इतों इंज करके निकल के इंज चला जाए, लेकिन वह भी फिलहाल जेना मैं कोई नहीं लाया हुआ, ज़्यादा बारिश आएगी तो इतों सीधा रोड़ के पानी जेना तंदूरां नूं ना पै जाए। हुण इन्हां नूं मुंगर मैं मारना सी, लेकिन हुण कणियां पै रही फिलहाल, हुण मुंगर जेना मैं नहीं मार रहा, और ऐ मैं मुढ़ो टीणियां जेना वढ़न लग्या सी, जिहड़ी शाखा निकली जिथे गुलाबी फुल खिलिया कोता, ये मैं इत्थों जेना कमेंट दो चार आए सी भी इन्हां नूं मुढ़ो वढ़ दिओ बेकार ने, लेकिन जेना फिर मैं 10-15 दिन मैं आखिर इंतजार कर ली, लेकिन जे उन्होंने फुल भी खिल रहे तो हूँ शाखा लग रही, नहीं तो मैं उदो कट देता तो बूटे जो बिल्कुल छोटे छोटे जेना रह जाने से, और सारे बूटे ग्रो कर रहे, क्योंकि थलो जेना जमीन चु जेना नवे शाखा जी कट रहे सारे जिन्हें कि ना थलो नवी जमीन शाखा निकल रही इधर जी ना सारे मतलब कि नवे बूटे नाल जेना उग रहे ने हूँ, और तुम भी आखसो भी अट अटके जाना घूम छुम के जाना गार्डन तक आ जाता, क्योंकि गार्डन का मैं बहुत ज़्यादा जान लगाओ आ, महीना कि जाना इंदा उलिया मंजा रहा, लेकिन जाना मैं उस टाइम काफ़ी सारा फिर इधर दीवार वगैरह जाना बनाता रहने इस करके इधर टाइम नहीं लगे, लेकिन हूँ मैं इंशाल्लाह ईद तो पहला पहला जाना चमका देना, बस गार्डन सिर्फ हम थोड़ा बहुत जाना फिका जहा लग रहा, मतलब उदास जहा सिर्फ तले की वजह तला हरा भरा हो गया ना, तो गार्डन जाना बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाना, और सालन भी जेना साडा तैयार होया खोता, बेगम भी जेना गुन्न लगी आटा भी सालन तैयार हो जावे नाल दे नाल जेना, हां सुबह दा पियाना हां ते और उधर दी पहला टाइम बना लेंगे रोटियां को काजे, फिर ऐसे उधर नीर चले गए हां रोटियां कौन बनाए दो रोटियां मैं दूंगा, और बेगम ने आज आख्या अपना के अपन काम तो है कोनी आज उधरों होया भी है, लेकिन जेना अगर रास्ते ज्यादा बारिश आ जांदी ते दोबारा ये भी नहीं करंदी आई, हां चलो ठीक हो गया, हूँ आप जावे इनशाला ईद तू जाना 10-12 दिन पहला, ठीक हो गया ना, हाँ महीने बाद जावे इनशाला महीने बाद, ठीक हो गया ना। हाँ जी, तो दुकान जेना करती है बंद क्योंकि बारिश आ रही है, इन्हें तो अंदर जेना सारे फिर जेना बारिश जा रही है, काउंटर वगैरह जेना बेच रहा है इस करके दुकान बंद करती, क्योंकि जो छप्पर होया फिर जेना टेंशन कोई नहीं, फिर जेना बारिश ही दुकान जेना खुली रहेगी, और बारह जन काफ़ी सारी आ रही है, तो हूँ जेना कड़ियाँ कुछ जेना मटियां हुई, और मैं जा रहा बई नवाज अले एल सी डी होंगे ने जेना पूछा ना कि रिमोट जेना लैन देने या नहीं लैन देने, सन चला के चेक करवा देवे, नहीं तो फिर जेना उन्होंने बई और चाह के जेना जेने एल सी डी जेना देख जाने, क्योंकि उत्थे जेना पई हुई पता नहीं ऑन भी कोई नहीं हुई है, पहले भावें खराब हो बच्चे ने तोड़ देवे, इस करके उन्होंने को जेना फाइनल पूछ लें कि सू जेना चला के चेक करवा दो, नहीं तो फिर तुम अपनी जेना एल सी डी लैके आ जाओ। मैं दुकान से जेना पहुँच गया। अस्सलाम वालेकुम, की हाल है जनाब? अच्छा भाईजान, पहले थोड़े को गाह खड़े हैं, उन्होंने एल सी डी का की करना है, दूसरा दिन है, बच्चे भी जेना बहुत ज्यादा तंग कर रहे हैं, भी चला दो रिमोट न सन चला के दो मेहरबानी। और मैं काफी सारे जेना बहन भाइयों के कमेंट भी आ रहे हैं कि मैं क्या कि मखन जेना बेच रहे हैं दुकान का समान वगैरह जेन लैन भी उन्हें चुन मैं दस दे अपनी, तो फिर आपस की गल कोई मसला वगैरह तो कोई नहीं है, तो शाम आ जाए चलो चला के असि जेना दो दिन चेक करा तो पैसों की बात फाइनल करा जिन्हें तुम मंगे ने उन्हें तुम्हें नहीं देने, ठीक हो गया ना। चलो जिस टाइम आ जाए मैं रिमोट जेना अपना बल्कि मैं चला के दे आवी पहले, ठीक है ना। हाँ
लेकिन ना फिर वो रिमोट जाना कोई नहीं, पहले वाले रिमोट कह रहे थे गुम हो गया क्योंकि इतने जाना को दुकान पई हुई है, कह रहे तीन चार महीने हो गए इतने जाने में दुकान जीना रखी हुई जाने। चलो पहले जाना शाम को जाना पता चल जाएगा, ऑन करके हूँ कह तो रहे हैं किसी किस्म का जाना कोई मसला कोई नहीं है, लेकिन फिर भी जाना उन्होंने दो दिन जाना चला लवेंगे ना, अगर सही चलती रही तो फिर तो जाना ठीक है। और मैं भी जाना घर पहुँच गया और हूँ रुकी हुई है और शाम ही जाना होने वाली है, बारिश भी जाना दस एक मिनट जाना बसती है, दस एक मिनट ठहर जाती है, फिर दस एक मिनट जाना थोड़ी बहुत जाना कड़िया आदि ने। और सालन हाली तक नहीं पकया, मैं चला गया सी उधर जाना बनवास गले ते कह रहे हों बेटा जो बैठा सी कह रहे कि अबू गया शहर समान लेवे दुकान का भी ते रिमोट का भी जिन्होंने क्या पहले जाना मिल नहीं रहा इन्हें, कल भी कह रहे हैं तलाश किया लेकिन नहीं मिले। हाँ कह रहे हैं कि नवा जन लैम नवा तो मैं कल ही लैके आ जाना सी लेकिन मैं पता कोई नहीं सी भी लगता इन रिमोट केड़ा। चलो आ जाएगा नुमान तेरे वास्ते गुड न्यूज है अज एल सी डी चलेगी। हाँ निजाब फातमा खुश हो जा एल सी डी चलेगी। ऐ वेख बूहे दे दो में बहना खड़िया नहीं ते आ जाओ बार बारिश नहीं हो रही, आ जाओ बैर बारिश आंजे इत लाइट तो है कोई नहीं दरवाजा लत्थर आन चानन रवेगा रोशनी। चलो देखने हूं फैनी जी शाम चलेगी कि नहीं है। हाँ तुम तो बड़े खुश ने दवाई मंगो है कार्टून वेखने आज नहीं तो चलो नहीं शायद आज ही चल जासी आ जाता घंटे से दिक्कत। हाँ जी तो शायद भाई जी आ गए ने और रिमोट जी आ गया हूं सानू जी चला अट जा कुछ नहीं कहता कुछ नहीं कहता नहीं इधर रखी हुई इधर रखी हुई है। और हूं जो देखने फैली जाए साड़ी एल सी डी जो चलती किस तरह और भाई और जो एल सी डी जो ऑन कर ली आ इन्दे तो कुछ चलेगी भी चल सी यूएस भी लगी हुई बिच मोड़ गई चल सी फिर ऑन तो हो गया अच्छा मतलब कि मैं अपने मोबाइल ते चलावा चल जाएगी बिल्कुल चल जासी इंशाल्लाह। चलो फिर तो जी मौज लग गई हां यूएस भी लैन दी जी जरूरत कोई नहीं व्लॉग जिस टाइम अपलोड कर लिया उस तो बाद जेना एलसीडी जी चला ली एक फायदा है कि मेरे तो बगैर चला नहीं सकते ने एवे ना शायद भाई असि हूं इन जनाब एक दो चलाने हूं फिलहाल मैं होर सपोर्ट ला के जेना चला के दस दे एक बार फिर जेना मैं चला ही रखा ठीक हो गया क्योंकि मैं फिर कनेक्ट करनी कोई नहीं आंदी मैं कोई नहीं इना पड़े होया तो उस तो बाद जेना मैं चला ही रखा फिर तेन दो तीन दिन असि जेना चला लें बाकी जेना कुछ पैसे वगैरह जेना अबू आदे ने कहे नवाज भाई ने कही थे कुछ घट कर लवे ठीक हो गया। जी तो फाइनली एल सी डी जी ऑन हो गई आ और होर स्पोर्ट जी कनेक्ट जी भाई जी करते ने अच्छा इन जी दीवार ना लाई हुई है कैसे रखी हुई है तीन दो स्टैंड फिर पट लेंगे साबित पटी जाएगा चलो ठीक हो गया। चलो फिलहाल जी दो दिन इतने रख के जी चला लें जिस टाइम पक्की पक्की फिर साड़ी हो गई सानू बारे पास आ गई फिर स्टैंड जी पटा लवेंगे ठीक हो गया ना मेहरबानी। हाँ जी ते भाई भी जेना चला गया और दरवाजा जेना मैं बंद कर लिया और चला के दे गया रिमोट भी जेना समझा गया और होर सपोर्ट लानी जेना वो भी समझा के जेना चला गया और मैं क्या मैं काफी सारी जेना महंगी आ लेकिन कह रहे कि महंगी आ मतलब जेना इससे यूट्यूब चलता ना इस वजह से जेने वाली महंगी आ लेकिन फिलहाल हूँ जेना एक दो दिन चला के जेना चेक कर लेने अगर जेना ठीक चली ना फिर जेना रख लवेंगे नहीं तो फिर भाई और जेना वापस कर देवे तो और बेगम जेना रोटियां पकाने की जेना तैयारी कर रही और आज दाला विलाग भी कर रहे हैं इतने ही खत्म इंशाल्लाह मिलने एक स्नैक्स अच्छे अच्छे विलाग अपना ढेर सारा ख्याल रखे जे दुआव च याद रखे जे इन्होंने दुआव ने दो इजाजत अल्लाह हाफिज।